कि बीच में कहीं पटरी टूटी हुई है। अब देखिए यहाँ पर टूटी हुई है, हम इसको जोड़ रहे हैं, सटा रहे हैं तो ये अलार्म रुक जा रहा है। फिर छोड़ दे रहे हैं तो ये अलार्म बजना शुरू हो जाएगा, यानी बीच में कहीं भी पटरी कराई हुई है। हादसा हुआ जिसके कारण हमारे माननीय रेल मंत्री सुरेश प्रभु को हटा दिया गया, जबकि गलती थी हमारे इंजीनियर लोग। रेल पटरी टूट गई थी जिसके कारण एक हादसा हो गया और कुछ दिन पहले ही उनको हटा दिया गया। उसके बाद हमारे नए